नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा बोरा। दोस्तों, आज हम आपको निमोनिया रोग को दूर करने के लिए लाभकारी योगाभ्यास बताएंगे। दोस्तों, निमोनिया एक तरह का इन्फेक्शन है जो हमारे फेफड़ों के लेफ्ट या राइट भाग या कभी कभी पूरे फेफड़े को प्रभावित करता है। दोस्तों, आमतौर पर सर्दी, जुकाम और बुखार होने के बाद निमोनिया रोग होता है। दोस्तों, इस निमोनिया रोग में हमारे फेफड़ों में सूजन आ जाती है और कभी कभी फेफड़ों में पानी भर जाता है। दोस्तों, निमोनिया रोग का प्रमुख लक्षण है इसमें लगातार खांसी होना और बहुत अधिक ठंड के साथ बुखार आना, सिर दर्द होना, चक्कर आना, चिड़चिड़ापन, मितली होना और एनर्जी लेवल कम होना, भूख न लगना, ठंड लगना, पसीना आना और कपकपी सी शरीर में छूट जाती है। दोस्तों, निमोनिया रोग होने के अनेकों कारण हो सकते हैं। दोस्तों, जिन लोगों का इम्यून सिस्टम काफी कमजोर होता है वो लोग निमोनिया की चपेट में आते हैं। दोस्तों, निमोनिया रोग होने का मुख्य कारण स्ट्रेप्टोकाकस बैक्टीरिया के संक्रमण द्वारा यह फैलता है। दोस्तों, जिसका इम्यून सिस्टम काफी कमजोर होता है वह लोग निमोनिया की चपेट में बहुत जल्दी आते हैं। इसके अलावा परजीवी और फफूंद के संक्रमण के द्वारा भी निमोनिया रोग होता है। आप योग को अपनाकर स्वस्थ जीवन जी सकते हैं और इस निमोनिया जैसे रोग से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, निमोनिया रोग को दूर करने के लिए सबसे पहले हम करेंगे कपालभाति प्राणायाम। इसे करने के लिए आपने ऐसे पद्मासन, सुखासन या फिर वज्रासन, किसी भी आरामदायक आसन पे जिसमें आप 15 से 20 मिनट आरामदायक स्थिति में बैठ सकते हो, उस आसन पर आप बैठ जाएं। ऐसे बैठ जाना है, कमर गर्दन बिल्कुल सीधी रखनी है और अपने दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा, वायु मुद्रा या ध्यान की कोई भी मुद्रा लगाकर आपने अपने घुटनों के ऊपर ऐसे रख लेना है। दोस्तों, इस कपालभाति प्राणायाम को करते समय आपने श्वास को बाहर छोड़ना होता है। आपने इसमें श्वास को बाहर छोड़ते हो तो आपका पेट अंदर को पिचकेगा। यह क्रिया हमारी नाड़ी को साफ और मस्तिष्क को शांत करती है और हमारे फेफड़ों की सफाई करने के लिए और फेफड़ों के ब्लॉकेज खोलने में यह कपालभाति प्राणायाम बहुत मदद करता है। इसे एक बार कर लें। ऐसे करना है आपने। ऐसे ही इस अभ्यास को आप पहले आप 5 से 10 मिनट प्रैक्टिस कीजिए, फिर इसका अभ्यास क्रम बढ़ाकर आप 10 से 15 मिनट नियमित प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद निमोनिया रोग को दूर करने के लिए हम नेक्स्ट अभ्यास हम करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। इसे करने के लिए भी आपने ऐसे पद्मासना या कोई भी आरामदायक आसन पर बैठकर आपने अपने दोनों हथेलियों को ऐसे अपने कंधों के पास ऐसे रख लेना है। श्वास अंदर भरते हुए अपने हाथों को ऊपर उठाना है और श्वास छोड़ते हुए नीचे करना है। पहले आप इसे ऐसे ही मध्यम गति से करेंगे, गहरी श्वास लेनी है और छोड़नी है। ऐसे ही इस अभ्यास को फिर तीव्रता से प्रैक्टिस करेंगे। श्वास अंदर लंबी गहरी श्वास अंदर भरते हुए अपने हाथों को ऊपर उठाइए, श्वास छोड़ते हुए अपने दोनों हाथों को नीचे लाइए। फिर धीरे धीरे अपने हाथों को ऐसे नीचे कर लेंगे। इसे अब हम करेंगे तीव्र गति के साथ। अपने दोनों हाथों को अपने कंधों के पास ऐसे रख लेंगे और लंबी गहरी श्वास भरते हुए अपने हाथों को ऊपर ले जाना है, श्वास छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे लाना है। अब इसे आप तीव्रता से प्रैक्टिस कीजिए। फिर धीरे धीरे अपने हाथों को ऐसे अपने घुटनों के पास ऐसे रख लेते हैं। दोस्तों, इस भस्त्रिका प्राणायाम को
करते समय आप अपना समस्त ध्यान अपने लंबे गहरे श्वास प्रश्वास पर आपने देना है और अपना समस्त ध्यान अपने श्वासों पर केंद्रित करते हुए पहले आप इसे ऐसे ही 5 मिनट प्रैक्टिस कीजिए। फिर इसका अभ्यास क्रम बढ़ाकर आप 10 मिनट फिर 15 मिनट तक नियमित प्रैक्टिस कीजिए। इस अभ्यास को करने से हमारे शरीर, जब हम इस अभ्यास को करते हैं तो फेफड़ों में हमारी पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन जाती है और हमारे फेफड़ों के ब्लॉकेज खुलते हैं और हमारा इम्यून सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग होता है। और दोस्तों, इस अभ्यास को करने से हमारे शरीर में नई ऊर्जा का संचार होता है, आलस्य दूर होता है और हमारे शरीर में चुस्ती और स्फूर्ति बनी रहती है। दोस्तों, निमोनिया फेफड़ों का एक गंभीर संक्रमण है और इससे सभी वर्ग के व्यक्ति प्रभावित होते हैं। दोस्तों, आजकल यह एक आम समस्या हो गई है। इस निमोनिया रोग को दूर करने के लिए हम करेंगे भुजंग आसन और पर्वत आसन को एक साथ प्रैक्टिस करेंगे। इसे करने के लिए आपने सबसे पहले ऐसे अपने पेट के बल सीधे ऐसे लेट जाना है और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपनी छाती के पास ऐसे रख लेते हैं। इसके बाद आपने श्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने सिर को ऐसे ऊपर की तरफ ले जाना है। ऐसे भुजंगासन की पोजीशन में ऐसे आना है और श्वास छोड़ते हुए ऐसे माउंटेन पोज में ऐसे आना है। श्वास भरते हुए फिर भुजंगासन की पोजीशन में आए। अपने शरीर का समस्त भार आपने अपने हाथों पर और अपने पैर के पंजों पर ऐसे रखना है। इस अभ्यास को भी आप लंबी गहरे श्वास प्रश्वास के साथ प्रैक्टिस कीजिए। पहले आप इसे मध्यम गति से प्रैक्टिस करेंगे। श्वास छोड़ते हुए फिर माउंटेन पोज में आए, कुछ देर होल्ड किया, फिर आपने भुजंगासन की पोजीशन में आना है, फिर माउंटेन पोज में आना है श्वास छोड़ते हुए। इसके बाद इस भुजंग और पर्वत आसन को आप तीव्रता से प्रैक्टिस करेंगे। श्वास भरते हुए ऐसे भुजंगासन की पोजीशन में आए, श्वास छोड़ते हुए माउंटेन पोज में। इस अभ्यास को करने से हमारा इम्यून सिस्टम काफी स्ट्रांग होता है और निमोनिया, सर्दी, जुखाम, बुखार जैसे समस्त रोगों को दूर करने के लिए यह अभ्यास बहुत ही अधिक प्रभावशाली होते हैं। ऐसे ही इसे आप 10 से 15 बार प्रैक्टिस कीजिए। फिर इसके बाद चाइल्ड पोज में रिलैक्स करेंगे। दोस्तों, इसके बाद हम निमोनिया रोग को दूर करने के लिए नेक्स्ट अभ्यास हम करेंगे मत्स्यासन। इसे करने के लिए भी आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाना है। ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और इसके बाद आपने ऐसे अपने राइट पैर को उठाकर लेफ्ट थाई के पास और लेफ्ट पैर को उठाकर राइट थाई के पास ऐसे रखना है और अपने सिर को ऐसे मोड़ लीजिए और अपने दोनों हाथों से आप अपने पैर के अंगूठों को ऐसे पकड़ लेना है और अपनी दोनों कोहनियों को ऐसे जमीन पर स्पर्श कीजिए और अपने दोनों पैरों के अंगूठों को ऐसे पकड़ लीजिए। एक आरामदायक अवधि के लिए 30 सेकंड इसी स्थिति में रहिए। इन अभ्यासों को करने से हमारा इम्यून सिस्टम काफी स्ट्रांग बनता है। सर्दी, जुखाम, नजला, साइनोसाइटिस, सिर दर्द जैसी समस्त समस्याओं को दूर करने के लिए यह मत्स्यासन बहुत ही अच्छा अभ्यास होता है। इसे करने से हमारे थायराइड, पैराथायराइड के समस्त विकार भी दूर होते हैं। एक आरामदायक अवधि के लिए पहले आप 30 सेकंड ऐसे ही होल्ड करके रखेंगे, फिर आप 2 मिनट तक ऐसे ही आरामदायक स्थिति में रह सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको अपने पैर के अंगूठे को पकड़ने में दिक्कत हो रही हो तो आप अपने दोनों हथेलियों को अपने नाभि केंद्र के पास ऐसे रख लीजिए। फिर इसके बाद धीरे धीरे अपने सिर को ऐसे सीधा करेंगे और अपने दोनों पैरों को ऐसे खोल लेंगे। ऐसे ही इस मत्स्यासन को आप मेंटेन करके 4 से 5 बार नियमित प्रैक्टिस कीजिए। दोस्तों, इसके बाद हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे उत्तान पादासन। इसे करने के लिए भी आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाना है और आपने अपने दोनों पैरों को ऐसे 45 डिग्री के एंगल में ऐसे ले आते हैं। 30 सेकंड तक ऐसे ही होल्ड करके रखें, फिर धीरे धीरे नीचे। ऐसे ही इस उत्तान पादासन को भी आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरा यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।